में असहाय विधवा सावित्री देवी न्याय को तरस रही है। महिला के पति की कई साल पहले मौत हो चुकी है, जबकि उसका एक बेटा विकलांग है। ऐसे में असहाय परिवार इस गर्मी में बिना मकान के खुले आसमान के नीचे गुजर बसर कर रहा है। जानकारी के मुताबिक एक प्रॉपर्टी डीलर उसे मकान की छत नहीं डालने दे रहा। विधवा महिला प्रशासन तक गुहार लगा चुकी है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। इस मामले का जायजा लिया है हमारे संवाददाता राज ने। शहर के नगला पोता में यहाँ एक प्लाट को लेकर विवाद हुआ है। यहाँ कुछ ऐसा मामला सामने आया है। आप खुद इन तस्वीरों में देखिए, यह एक मकान है जहाँ बिना छत के में लोग गुजर बसर कर रहे हैं। मैं अपने सहयोगियों से कहना चाहूंगा ये यहाँ दिखाएं यहाँ का नजारा, जो कि धूप भी होती है, बारिश भी होती है, हर तरह का मौसम होता है, जिसमें ये लोग बिना छत के अपना गुजर बसर कर रहे हैं। यहाँ पे इसी के साथ यहाँ के लोगों से यहाँ जो यहाँ पे मौजूद पीड़ित हैं, आइए इनसे जानना चाहते हैं क्या कुछ मामला है। जी, आपका नाम? सावित्री। सावित्री, ये जो आपके मकान पर मकान बनने का कुछ विवाद है, हाँ। क्या कुछ मामला है? कच्छ जहाँ में जगह बना रहे हैं और कच्छ पे झगड़ा चल रहा है। क्या झगड़ा चल रहा है? ऐसा चल रहा है कि जहाँ में पहले नंबर गली लेकर रही, गली ना लेकर रही, अब कही गई इतनी जगह दो हमको। कितनी जगह मांग रहे हैं आपके प्लाट में? ऐसी मांग रहे हैं 1.5 कमरा की, 2 1.5 कमरा की। क्या वो बैनामा में वो आपके नाम है या किसी वो सब चीज नाम में हमारे आपके नाम में है? हाँ। तो ये जबरन मांग रहे हैं क्या? रास्ता मांग रहे हैं क्या? हाँ, रास्ता मांग रहे, रास्ता ना लेकर तो अब जहाँ तो इतनी जगह दो हमको। उधर की जमीन पे वो मुकदमा चल रहा है। कौन सी जमीन पे? वो उधर है सामने जो कुछ हिस्सा है प्लाट का। थोड़ा 2 कमरे का 2 कमरे का। जी। और उसके बाद 2 कमरे के बाद उनने खबर भेजी थी हमारे पास कि 2 कमरे की जगह नहीं दोगे 22,000 रुपए दे दो और जगह दे दो, और नहीं तो ये रोक देंगे। हमारी शटरिंग आदि बिछ चुकी थी, उनने कैंसिल करवा दिया, शटरिंग उतरवा दी हमारी डीएम के आदेश से। सब ये कब से आपका बिना छत का मकान है? कब कितने दिन हो चुके हैं आपको? आज तो 1 महीना हो चुका है। अब कैसे कुछ डाल लेते हैं, नहीं तो किसी के और के घर में रह के देख लेते हैं। दिन में तो पेड़ के नीचे रह जाते हैं थोड़े बहुत। तो ऐसे में आपने प्रशासन से कोई राह मांगी कुछ? डीएम साहब से गए तो डायरेक्ट उन्होंने कहा कि आपकी पैरवी होगी डायरेक्ट। अच्छा। हाँ, जो नापतोल होगी। जी। हाँ, और कुछ उसमें? हाँ, नहीं, कोई नहीं आया। कोई नहीं आया? हाँ। तो आपका क्या मानना है इसमें? क्या मानना है आपका? कुछ मिली भगत है, क्या है राजस्व वालों की? क्या हमारा तो मिली भगत लग रही है सबकी। जी। बस जैसे कि अभी आपने यहाँ सुना, यहाँ पीड़ित जो सावित्री हैं, उनके बेटे हैं, उनका साफ ये कहना है कि उनके पिता नहीं है। और यहाँ मकान आप देख रहे हैं, आपने तस्वीरों में देखा है, बिना छत के है, और साथ ही उनकी शादी के लायक बहनें हैं। तो ऐसी स्थिति में सवाल सबसे बड़ा ये होता है कि मौसम, बारिश भी होती है, धूप भी होती है, तो ऐसी स्थिति में ये लोग कैसे अपने सर को छुपाते हैं? एटा से राजमा।